नमस्कार दोस्तों, मैं हरिशंकर दास आप सबको माई लाइफ स्टाइल में हार्दिक आमंत्रित करता हूं। आइए हम और आप मिलकर जानते हैं आयुर्वेद के बारे में और आयुर्वेद की दुनिया का सैर करते हैं। तो दोस्तों, आयुर्वेद दो शब्दों से लिया गया है, आयुष एवं वेद, यानी कि जीवन और ज्ञान। तभी तो आयुर्वेद को जीवन का विज्ञान कहा जाता है। यह दुनिया के सबसे पुरानी संपूर्ण औषधि प्रणाली है। आयुर्वेद का प्राथमिक उद्देश्य है रोग के उपचार को नुस्खे देना, और उससे भी अधिक महत्वपूर्ण है खराब स्वास्थ्य को रोकना और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद करना। आयुर्वेद का विज्ञान 5 तत्वों, पंच महाभूत के सिद्धांत पर आधारित है। ये 5 तत्व है: पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश। संसार के समस्त पदार्थ इन्हीं तत्वों से बने हुए हैं। तो दोस्तों, इन्हीं आयुर्वेदिक के सहारे हमारे कंपनी ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण औषधि तैयार किया है। आयुर्वेदिक शुद्ध शाकाहारी आयुर्वेदिक दवा, ये आप देख सकते हैं, कफनी। ये सर्दी खांसी, सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, किसी प्रकार की खांसी हो, उसके लिए बहुत लाभदायक है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं तो मेरा नंबर है 9867193314। मैं हरिशंकर दास, मैं आपको पूर्ण आशा दिलाता हूँ, विश्वास दिलाता हूँ कि आप यदि हमारे माई लाइफ स्टाइल कंपनी से कोई भी औषधि का प्रयोग करते हैं तो आपका विश्वास अटल है, तो आप स्वस्थ रहेंगे। और मैं चाहता हूँ कि आप स्वस्थ रहें, आपके परिवार स्वस्थ रहे। इसलिए आप मेरे वीडियो का अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिए। और आपको किसी भी प्रकार के शरीर के किसी भी प्रकार का तकलीफ़ हो तो हर प्रकार की दवा मेरे कंपनी के पास है। बस इसके साथ ही मैं आप लोग से विदा लेता हूँ। फिर अगले वीडियो में मिलता हूँ, जल्दी मिलूँगा। बस आप लोग लाइक और शेयर करते रहिए। नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।